हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही ब्यूटीफुल पैरेट ग्रीन कलर के ब्लाउज के डिजाइन्स देखने मिल जाएंगे। आई होप आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी फ्रेंड्स। आप कुछ ऐसे डिफरेंट फैब्रिक्स का यूज करके कुछ ऐसी ब्यूटीफुल से ब्लाउजेस स्टिच करवा सकते हो जो कि आप कंट्रास्ट साड़ी के ऊपर भी पहन सकते हो। आप कुछ ऐसे क्यूट कट वर्क दे के टसल्स ट्राई कर सकते हो या फिर लेसेस का यूज करके ट्राई कर सकते हो। बैकनेक के लिए आप वी पैटर्न ट्राई कर सकते हो या फिर डोरी पैटर्न, बटन पैटर्न में आप कुछ ऐसे में ट्राई कर सकते हो। आप कुछ ऐसे टाई नॉट पैटर्न में बेल्ट टाइप ट्राई कर सकते हो या फिर डोरी पैटर्न लेस लगवा के ट्राई कर सकते हो। नेट फैब्रिक का यूज करके आप अपने ब्लाउजेस को बहुत ही ब्यूटीफुल लुक दे सकते हो। आप कुछ ऐसे 3/4 स्लीव्स या फिर हाफ स्लीव्स में ट्राई कर सकते हो। आप कुछ ऐसे कंट्रास्ट पाइपिंग में या फिर लेस वाली पाइपिंग टाइप आप कुछ ऐसे में ट्राई कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट किया तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अच्छी लगी देन हिट द लाइक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।